हेलो दोस्तों, एक बार फिर से मैं हरिंदर त्यागी, सीनियर न्यूरोथेरेपी एक्सपर्ट, आपके सामने लेकर आया हूँ एक नया वीडियो जिसमें कि आजकल देखते हैं ज़्यादातर लोगों को जो है वो स्नोरिंग की प्रॉब्लम है, जिसको आम भाषा में हम लोग कहते हैं खराटे मारना। जो रात में जो है या दिन में किसी भी टाइम जो है सोते वक्त जो है वो खराटे की समस्या उनको होती है। जो बराबर वाला है वो उससे ज़्यादा परेशान होता है खराटों की समस्या से। तो ये खराटों की समस्या जो है वो हम लोग किस तरह ठीक कर सकते हैं, उसके लिए हम आपको बताने जा रहे हैं एक छोटा सा ट्रीटमेंट जो मात्र 2 मिनट का है। और इसको आप रेगुलर करेंगे तो थोड़े ही दिन में जो है आपको खराटे की समस्या जो है वो पूरी तरह से ठीक हो जाएगी। आगे चलने से पहले हमारा वीडियो जो है वो जो चैनल है हमारा सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो देखिए दोस्तों, कैसे उसको करना है। आपने जिसको ये समस्या है उसको बिल्कुल एकदम सीधे लेटा लेना है। जो हमारा ये वाला जो पार्ट है थाइमस वाला, हमने सिर्फ इसको जो है रब करना है। ये वाला 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 12 बार करना है। इसके बाद चेस्ट पर जो है ये लंग्स को एक्टिवेट करने के लिए है। 12 बार ही ऐसे 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12। इसके बाद फिर आपने जो है यहाँ से थाइमस को फिर एक्टिवेट करना है। इस साइड में आपने राइट साइड में 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12। इसके बाद आपने जो है चेस्ट पे यहाँ पर जो है लंग्स को एक्टिवेट करने के लिए देना है। 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12। ये एक्टिवेट करने से क्या होता है कि जो हमारे पैसेज होते हैं वो सारे क्लियर हो जाते हैं। तो फिर से आपने दोबारा रिपीट करना है इसको। फिर से लेफ्ट साइड में 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12। ऐसे ही फिर आपने चेस्ट का 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12। ऐसे ही आपने फिर से राइट साइड वाला जो है 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12। ऐसे ही फिर आपने चेस्ट वाला है 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12। ये दोस्तों आपने 1 मिनट बाद से जो है फिर से आपने रिपीट करना है इसको। 1 मिनट से रिपीट 3 बार करना है इसको। 3 बार करने के बाद जैसे ही आप इसको छोड़ते हैं तो आप थोड़े दिन बाद देखेंगे इसका असर आना जो है, आपको खराटे की समस्या जो है धीरे धीरे कम आनी शुरू हो जाती है। तो हम अभी 1 मिनट का गैप से जो है फिर से इसको दोबारा स्टार्ट करने जा रहे हैं। देखिए, फिर आपने जो है ये लेफ़्ट साइड में 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12। ऐसे ही आपने जो है वो राइट साइड में 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12। इसके बाद आपने ये जो हमारा चेस्ट है इस पे जो है 12 बार 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12। ऐसे ही दोस्तों हमने फिर से इसको रिपीट करना है 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12। 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12। ऐसे ही आपने दूसरी साइड 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12। 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12। ये दोस्तों हमने 2 बार रिपीट कर चुके हैं इसको। अब 1 मिनट का गैप करने के बाद हमने फिर से तीसरी बार जो है इसको करना है। और ये वाला जो ट्रीटमेंट है आपने ये रात में जो है रात में आपने करना है इसको सोने से पहले जो है, जब या जिस टाइम भी आप आराम करने जाते हैं और आपने लगता है कि आप अब सोने जा रहे हैं उस टाइम कर सकते हैं आप आधा 1 घंटा पहले। तो हमने फिर से इसको 1 मिनट के बाद जो है तीसरी बार रिपीट कर रहे हैं 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12। ऐसे ही फिर आपने चेस्ट पर 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12। ऐसे ही आपने फिर जो है राइट साइड में 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12। 1 2 3 4 5 6 7 10 11 12। ऐसे ही आपने फिर से 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12। 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12। ऐसे ही फिर आपने 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12। 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12। ये दोस्तों आप करने के बाद जो है आपने
धीरे धीरे इसको रेगुलर कीजिएगा आप, तो थोड़े दिन में ही जो है आपको बहुत अच्छे रिजल्ट मिलेंगे। और इस जो है प्रक्रिया को आप दोहराते रहिएगा और थोड़े दिन बाद ही देखिएगा बहुत अच्छा रिजल्ट मिलने लगेगा आपको। और आपको स्नोरिंग की जो प्रॉब्लम है, खराटे मारने की जो समस्या है, वो पूरी तरह से ठीक हो जाएगी। अगर फिर भी कोई आपको डाउट्स हैं तो हमसे क्लियर कर सकते हैं। हमारा एड्रेस जो है वो हमारे स्क्रीन पर दिया गया है और फ़ोन नंबर भी दिए गए हैं, आप हमसे सीधा कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। और हमारे इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, लाइक करें, कमेंट्स करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद।